वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ये बच्चा जिन्हें दोनों बाहां नहीं हैगियां तुसी देख रहे हो, इस बच्चे दी पूरी वीडियो नु देखियो भी ते कोई असीस दियो तां जो इस बच्चे दी आने वाली जिंदगी दोनों बाहां दे नाल बतीत होवे। इहदे बच्चे दे हुण बाहां लगाईयां जाणियां इलैक्ट्रॉनिक आर्म्स, जिहदे नाल बच्चा एक चंगा जीवन बतीत कर सकता। इस बच्चे लिए जरूर वीडियो में शेयर करो प्लीज। सच्चे पातशाह वाहिगुरु अल्लाह राम भगवान उन्होंने सारे के चरणों च अरदास करो भी ये बच्चे दियाँ आने वाली जिंदगी दियाँ खुशियां सच्चे पातशाह बख्श ने। बेटे नु करंट लग गया सीगा, ਇਹ ਚੌਪ ਸੀ, ਸ਼ੌਪ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੜ ਗਿਆ ਸੀ, ਦੋਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਲੈਵਣ ਕਿਵੇਂ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪਕੜ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਉਦੋਂ 7.5 ਸਾਲ ਦਾ ਸੀਗਾ, 29 ਮਾਰਚ 2019 ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਚਲ ਗਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਫਿਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮਤਲਬ 2019 ਨੂੰ ਇਹ ਬੱਚਾ ਆਪਣੀ ਛਾਤੀ 'ਤੇ ਚੜਿਆ ਆਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਛਾਤੀ 'ਤੇ ਚੜਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤਾਰਾਂ ਦਾ ਕਰੰਟ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਬੱਚਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਛੋਟਾ ਸੀ, ਦੋਨੋਂ ਤਾਰਾਂ ਨੇ ਹੱਥ ਫੜ ਲਈਆਂ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਉਦੋਂ ਐਟ ਸਪੋਰਟ ਦਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਬਾਹਾਂ ਵੱਢਣੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਬਾਹਾਂ ਵੱਢੀਆਂ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਬੱਚਾ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਲਿਖਦਾ, ਜੇ ਕੁਛ ਲਿਖਣਾ ਹੋਏ ਖਾਂਦਾ ਵੀ ਚਮਚਾ, ਜੇ ਚਾਵਲ ਵਗੈਰਾ ਖਾਣੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਖਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੱਚਾ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਬੱਚੇ ਦੇ ਹੱਥ ਲਵਾਈਏ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਜਾ ਕੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਐਸਟੀਮੇਟ ਲਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਹੋ ਸਕੇ ਕਿ ਬੱਚਾ ਵੀ ਬੜਾ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਕੀ ਨਾਮ ਪੁੱਤਰ? ਤਾਨੁਸ਼। ਤਾਨੁਸ਼ ਤਾਨੁਸ਼ ਕੀ ਬਣਨਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ? ਆਫਿਸਰ ਬਣਨਾ। ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਬੜਾ ਜਜ਼ਬਾ ਹੈ ਸਰ, ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀ, ਪੈਰ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਖਾਣਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਰੋਟੀ ਅਸੀਂ ਖਾਣੇ, ਚਾਵਲ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਪੈਰ ਚਮਚ ਨਾਲ। ਚਮਚ ਨਾਲ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਲਿਖਦਾ ਪੁੱਤ ਫਿਰ? ਪੈਰ ਨਾਲ। ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਚ ਆ ਤੂੰ? 7th ਕਲਾਸ। ਦੂਸਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਆ ਤੂੰ? ਨਹੀਂ। ਦੂਸਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਤੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਆ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਗੱਲੋਂ, ਬਸ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਆਫਿਸਰ ਬਣੇਗਾ ਤੂੰ, ਪੈਰ ਨਾਲ ਤਾਂ ਹੀ ਆਫਿਸਰ ਬਣੇਗਾ ਜੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਆ। ਤਾਨੁਸ਼ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ। ਇਹਦੀਆਂ ਬੱਚੇ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਬਾਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਵੀ ਇੰਨੇ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਹਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਦੇ ਸਕਣ। ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਜੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਤਾਨੁਸ਼ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ। ਅੱਜ 7th ਕਲਾਸ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤਾਨੁਸ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅਫਸਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਤਾਨੁਸ਼ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ 'ਚ, ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿਖਦਾ, ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚਮਚ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਈਸ ਵੀ ਖਾ ਲੈਂਦਾ, ਬਾਕੀ ਟਾਈਮ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਉਹਦੇ ਮਦਰ ਖਵਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਫਾਦਰ ਪੱਥਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਲੇਬਰ ਕਲਾਸ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਵਾ ਇੱਕ ਭਰਾ, ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ, ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਵੀ ਇਹਦੀ। ਅੱਜ ਵੀਰ ਜੀ ਹੁਣੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ। ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ? ਆਪਣਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਕੋਲ। ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਪਲਾਂਟਸ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਦਈਏ ਲੱਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ, ਉਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਨਵਦੀਪ ਹੁਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਆ ਵੀਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਉਹ ਸਪਲਾਇਰ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀਰ ਹੁਣੀ ਵੀ ਇਹਦੀਆਂ ਜੇ ਬਾਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਲਿਮਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ, ਆ ਜਾ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਜਾ, ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਲਿਮਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਾਬਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਆਪਣੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੌਖਿਆ ਬਤੀਤ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ
एक चंगा जीवन बतीत कर सके अरदास करो। सब तो पहली गल जिवें वीर हुणी दसदे आ संगत वल्लों ही करीब 1,00,000 रुपया इन्हां कोल इकट्ठा हो गया वा। किन्ना खर्चा दस्सिया जी उन्होंने? 3,00,000 रुपया का खर्चा उन्होंने दस्सिया वा। तो जे कोई भैन भरा तानुष दी आने वाली जिंदगी वास्ते अपना बनता हिस्सा पाना चाहता योगदान पाना चाहता जिदा संगत को पता मनुखता की सेवा परिवार पैसा नहीं लेंगे कैश के रूप से या किसी होर रूप से सिर्फ चीज़ा लिया जा जिते कोई हैल्प की लड़ होंगी सीधी तुम कर सकते हो। इस रूप से तनुष की भी हैल्प तो सीधी करनी है। सीधी मीनस जितों ये बाह लगनी है वो असं तुहानू प्रोवाइड करवा देंगे। वो कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट सॉरी कॉन्टैक्ट नंबर ज उन्होंने कोई अकाउंट नंबर तो जो इन्हों का अज ये मेचा देन चले ने अज इन्हों का फाइनल बिल मेचा देन तो बाद बन जूगा जिहड़ा बैलेंस बनता होगा वो जो तुम हिस्सा पाना होगा तो कंपनी का नाम तो कंपनी एड्रैस दे देंगे सीधा सीधा जाके कंपनी को देना किसी ना असी ना किसी होर रूप से ना इन्हों परिवार को सिर्फ तो सिर्फ जो तुम हैल्प करनी है तो उस कंपनी के जाके बच्चे दियां बाहां लग सकन उहदे विच मदद करियो। पर साडी इह बेनती आ तां जो इह जैनुअन प्रॉब्लम आ इह जैनुअन जरूरत आ इहदे विच सानूं उम्मीद नहीं भरोसा उस वाहिगुरू ते वी जरूर भैण भरा अगे आ के तनुष दी हैल्प करनगे। तनुष किसी तो कोई रहम दी जां किसी तो कोई इस तरह हैल्प नहीं मंग रहा वो तो बच्चा कुछ बनना चाहता वो समाज के लिए कुछ चंगा करना चाहता वो कल अफसर बन के समाज में बड़ी वड्डी एक देन होगी। तनुष वर्गे बच्चे भी जे अगे आउण ते अपना फर्ज बनता भी आप साथ देईए। साडे धीआं पुत भी इहदी एज दे आ इहदे नाल पढ़दे जिहड़े बच्चे उन्होंने बराबर हो सके बस इन कि साड़िया बेनती है जी। बहुत शुक्रिया जी तुम इतने आए हो सानू जो भी कोई कॉन्टैक्ट करूगा असूँ अब सू फाइनल करके दस दौ। हाँ जी हो के जाए सू दे के जाए सारी डिटेल तो आप फिर कंपनी का सीधा कॉन्टैक्ट कर देंगे कोई गल नहीं महाराज मेहर करेंगे तो आप जरूर तनुष जे पैसे घटते आप तो फिक्र नहीं करने ये कोई आप किसी तो हैल्प नहीं लैनी तू ओनी हैल्प करनी है लोगों की बड़ा होकर करेगा ना। शाबाश वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी। तू कुछ कहना तनुष कह दे यार कुछ तो थैंक यू धन्यवाद वीर जी धन्यवाद वीर जी मेरी मदद करने के लिए। हाँ जी सत श्रीकाल जी सबनों ये बच्चे 2019 च इलैक्ट्रिक शॉक लगा सी जिस करके इन्हां दीयां दोवां बाहवां जिहड़ी हैगियां सी उह चली गईयां सी तो सानू पिछले 3-4 महीने तो पता लगा तो साड़ी बड़ी कोशिश सी बस असी अज आने कल आने अज आने कल आने चक्कर च रह गए फिर कल मन बना गए असी अज आए हैं तो सब तो पहले असी मनुखता की सेवा गुरप्रीत भाजी को आए हैं तो सानू है कि इतों सानू जिनी मदद मिल सकती होर सानू कितों मदद नहीं मिल सकती तो अज असी तनिश का जाके एसटीमेट लवेंगे कि डॉक्टर साहब किन्ना इनका एसटीमेट दें तो वापसी दे आ गए असी भाजी नू देवांगे कुछ पैसे असी इकट्ठे किए हुए ने रल मिल के बच्चे का होना सारा सिस्टम बच्चा हुण अपने पैरों नाल ही लिखता है स्कूल च पढ़ता है 7वीं क्लास च ते जे उन्हें चावल वगैरह खाने ने वो भी पैरों नाल खाता है बाकी ये बच्चे की मदर है जी। हाँ जी हाँ जी ये पिंगलवाड़े तो मैडम है जी शैली मैम जिहड़े रल मिल के जी अही सारे बच्चे लिए काम कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी बच्चा अपने हत्थी हो सारे काम अपने हत्थी कर सके तो सब का बहुत बहुत धन्यवाद जी। ज़्यादा ज़्यादा बच्चे की मदद करो जी क्योंकि हाथ हाथ है तो ता ही जहान है ता ही आप कुछ कर सकते हैं बाकी आप शैली मैडम जी। हाँ जी पिंगलवाड़े तो जी। हाँ जी वीर जी मैं फिरोजपुर तो सरबत दा भला वैलफेयर सोसाइटी फिरोजपुर दिव्यांग बच्चों लिए काम कर रही हाँ जिनी भी मेरे को सेवा होंगी है बनता हिस्सा मैं अपना इस सेवा दे विच पा रही हाँ और अपन मुश्किलों लैके अज रब रूपी वीर को पहुंची हाँ। धन्यवाद वाहिगुरु जी का जिन्होंने मैनु अज इतने और मेरे विपुल वीरे का धन्यवाद जिहड़ा अज इतने सानू लैके आया है और सानू उम्मीद ही नहीं रब वर्गा भरोसा है कि ये सारे काम साडे जो भी असी आरंभे है वो सारे सफल हो जाएंगे। धन्यवाद जी धन्यवाद संगतां दा।